सो हेलो गाइस, स्वागत है आपका फिर से प्रीतम टॉय चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो हम ऐसी कार को अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। शायद इसके पहले आप लोग इस कार को देखे होंगे और ये कॉन्सेप्ट कार है, एक अलग लेवल की कार है। यहाँ पर इसके साथ एक म्यूजिक भी बजता है दोस्तों। और यहाँ ना इसके जो ऊपर का है ना सब चीज़ दिखता है, इसमें गियर वेयर सब चीज़ दिखता है। तो अभी इसको हम अनबॉक्स करके आप दिखाएँगे आपको ये कार कैसी लगती है और कैसे चलती है और ये रिमोट में से मिलता है कि नहीं। तो ज़्यादा देरी नहीं करते हैं, आप अपने कार को निकालते हैं। यहाँ पर बॉक्स की बात करें ना तो बॉक्स काफ़ी प्यारा है यहाँ पर रेड कलर का। तो जैसे ही आप निकालोगे ना तो यहाँ पर कितने अच्छे तरीके से फिनिशिंग से ये कार बनाई हुई है, आप लोग देख सकते हो। और यहाँ पर इसका जो गियर वेयर है ना सब कुछ दिखता है ऊपर साइड से। और एकदम से एक इसका जो कलर है ना काफ़ी अच्छा लग रहा है यहाँ पर। और पीछे साइड देखें ना यहाँ पर 4 व्हील्स दिखता है और यहाँ दिया गया है स्विच, आप लोग देख सकते हो। यहाँ 3 सेल लगते हैं और यहाँ ऊपर साइड दिया गया है कुछ 3 व्हील्स की ये स्विच है। और यहाँ देखें ना तो यहाँ पर ऊपर साइड को दिया गया है गोला टाइप का, जो कि यहाँ पर 2 व्हील दिए गए हैं ताकि ये रोटेट कर सके यहाँ पर। तो ये देखने में तो कार काफ़ी मस्त है। तो अभी हम इसको चलाने वाले हैं। तो सबसे पहले इस कार को आप लोगों को दिखा देते हैं अगल बगल से, पीछे से, आगे से। यहाँ पर कितनी औसम ये कार है, यहाँ पर कितनी पानी पानी का लग रही है कार। और यहाँ पीछे साइड देखें ना तो काफ़ी अच्छी कार लग रही है यहाँ पर। इसका जो व्हील्स है ना अंदर ही है लेकिन ये चलता मस्त है। तो आओ चलाते हैं इस कार को, देखते हैं कैसे चलती है ये कार। यहाँ पर आप लोग आगे साइड से देख सकते हो कितनी औसम है। और यहाँ पर इसका कलर जो है ना अच्छे तरीके से इसकी फिनिशिंग की गई है, इसकी डिटेल्स काफ़ी अच्छे तरीके से समझ में आ रहे हैं। तो आओ हम चलाते हैं इस कार को, देखते हैं इसकी पावर कैसी रहती है, इसकी हम टेस्ट करने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको सेल लगाना पड़ेगा, 3 सेल इसमें लगते हैं। तो मैंने सबसे पहले इसको खोलेगा ढक्कन को, तो ढक्कन खोल करके ये 3 सेल को लगाने वाले हैं। सेल इसमें नहीं मिलता, सेल आपको दुकान से ख़रीदना पड़ेगा। मैंने अभी दुकान से ख़रीदा है जस्ट, तो आप लोग ख़रीद लेना तब इसमें लगाना। आप लगाने के बाद इस ढक्कन को आपको बंद कर देना है। जैसे ही बंद करोगे तो यहाँ पर एक स्विच दी गई है, स्विच को ऑन करोगे तभी ये कार चलेगी। तो आज हम देखने वाले हैं कि कार कैसी चलती है, इसकी पावर कैसी रहती है, हम टेस्ट करने वाले हैं कहाँ कहाँ चल पाती है। तो यहाँ पर दिया गया है, सबसे पहले हम ऑन कर दिए। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इसका जो गियर है ना काफ़ी अच्छे तरीके से लाइटिंग वाइटिंग समझ में आ रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हो इसकी जो लाइटिंग है ना अभी जलने लगी है, तो अभी ये चलना भी शुरू कर देगा। यहाँ पर जैसे ही ज़मीन पर रखते हैं हम तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर ये चलने लगी। यहाँ पर एक कार ज़्यादा स्पीड उसकी स्पीड नहीं है, लेकिन ये अच्छे तरीके से अपने वैल्यू फॉर मनी में काफ़ी अच्छे तरीके से बनाई गई है कार। आप लोग खरीद सकते हो, चला सकते हो। अगर आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करो, लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। हम ऐसी वीडियो बनाएंगे, आपको दिखाएंगे, इससे अच्छी अच्छी वीडियो बनाएंगे। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर जो इसका इंजन है सब कुछ इसमें नाचने वचने लगा। इसको जो साउंड है ना भी आपको सुनाएँगे इसका कैसा साउंड रहता है। यहाँ पर आप लोग देखते होंगे कितना अच्छा इसका हॉर्न है, कितना अच्छा इसका साउंड है। जैसे कि आगे हम आपको इसका ना म्यूजिक भी गाना भी आपको बजा के दिखाएंगे। इसके पहले अगर आपको वीडियो पसंद आए लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। बाकी हमारा साउंड बनाना आप लोग देख सकते हो यहाँ पर कितना अच्छा उसमें कार है। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। कार को सुनो, साउंड सुनो, मजे लो। साल के बाद